दोस्तों, राजस्थान में तेज गर्मी से परेशान लोगों को फिर से थोड़ी राहत मिलनी शुरू होगी। उत्तर भारत में एक्टिव हुए वेस्टर्न डिस्टरबेंस के प्रभाव से 16 जिलों में दोपहर के बाद बादल छाने के साथ कहीं कहीं आंधी चलने की संभावना है और कुछ जगह गरज चमक के साथ हल्की बारिश हो सकती है। इससे पहले बीती रात गंगानगर हनुमानगढ़ के एरिया में 40 किलोमीटर की स्पीड से धूल भरी आंधी चली और कई जगह गरज चमक के साथ बारिश हुई है। उत्तरी राजस्थान में करीब 8 बजे के बाद मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। बता दें कि राजस्थान में तापमान में लगातार उतार चढ़ाव जारी है और इस बीच सबसे गर्म धौलपुर में रहा, जहां अधिकतम तापमान 45 डिग्री रिकॉर्ड किया गया है। साथ ही राजधानी जयपुर में भी पिछले 2-3 दिनों से भीषण गर्मी पड़ रही है और यहां दिन का अधिकतम तापमान 42 डिग्री सेल्सियस तक जा रहा, जो कि बाड़मेर, जैसलमेर, जोधपुर, फलौदी से भी ज्यादा गर्म है। और गंगानगर में 14 बारिश दर्ज की गई है। हिंदुम कोट में 14, गजसिंहपुर में 8 और मिर्जेवाला में 12 बारिश दर्ज की गई है। बता दें कि मौसम विज्ञान केंद्र जयपुर के मुताबिक पूर्वी राजस्थान के सीकर, सवाई माधोपुर, करौली, झुंझुनू, जयपुर, धौलपुर, दौसा, भरतपुर और अलवर जिले के अलावा पश्चिमी राजस्थान के जैसलमेर, नागौर, गंगानगर, जोधपुर, हनुमानगढ़, चूरू, बीकानेर कई जगहों पर बादल छाने की आशंका है और 50 किलोमीटर की रफ्तार से धूल भरी हवाएं चलने वाली है और कुछ जगहों पर बारिश या फिर ओले भी गिर सकते हैं। तो दोस्तों, इस खबर में इतना ही। राजस्थान से संबंधित हर एक न्यूज को पाते रहने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन जरूर